यहाँ पर देख सकते हैं फेज आ रहा है, वो भी कहाँ से आ रहा है ये देखिए। तो इसका क्या प्रॉब्लम है हम यहाँ पर सॉल्यूशन निकालने वाले हैं, तो देखते रहिए और समझते रहिए। तो इसका मेन रीज़न यही है कि यहाँ पे टाइट करते टाइम यहाँ पे स्क्रू में लाइन में टाइट कर दिए थे, जो देख सकते हैं। तो ये ऐसा ही वीडियो देखने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब प्लस शेयर कर दीजिएगा। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय ऐसा ही टिप्स ऑन ट्रिक। सो ध्यान से जब भी आप टाइट कर कीजिएगा तो ध्यान रखिएगा कि हम लोग का तार पे टाइट नहीं होना चाहिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।